गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स. इन आर लास्ट क्लास वी डिस्कस्ड अबाउट फाइटो हॉर्मोन्स, प्लांट हॉर्मोन्स. टुडे वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट प्लांट मूवमेंट्स. लास्ट टाइम आई टोल्ड यू दैट प्लांट मूवमेंट्स आर ऑफ टू टाइप्स, ग्रोथ मूवमेंट एंड नॉन ग्रोथ मूवमेंट. ग्रोथ मूवमेंट सिंपली मीन्स दैट मूवमेंट, सच टाइप ऑफ मूवमेंट्स इन विच ग्रोथ ऑफ प्लांट इज, एनी पार्ट ऑफ द प्लांट इज टेकिंग प्लेस. नॉन ग्रोथ मूवमेंट मीन्स that movement is there but not the there is no growth in any of the part of the plant. Today we are going to discuss the growth movements. हम वो movements discuss करेंगे जिनमें plants के किसी ना किसी part की growth होती है. Plus the growth movements, they are of two types, trophic movements and the second type are nesting movements. They are different from each other. What is the difference between tropic and nesting movement? जब हम movement की बात करते हैं, एक चीज mind में clear होनी चाहिए कि movement हमेशा किसी ना किसी stimulus के response की वजह से आती है. अब दो चीजें हैं. The first thing is कि stimulus किस direction से आ रहा है, that is affecting the direction of movement. अगर मैं स्टिमुलस की डायरेक्शन चेंज कर देती हूं तो प्लांट के मूवमेंट की डायरेक्शन भी चेंज हो जाएगी. दैट सिंपली मींस द डायरेक्शन ऑफ रिस्पॉन्स ऑफ द और डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट ऑफ द प्लांट इज डिपेंडिंग अपॉन द डायरेक्शन ऑफ स्टिमुलस. स्टिमुलस की डायरेक्शन प्लांट के रिस्पॉन्स की डायरेक्शन, प्लांट के मूवमेंट की डायरेक्शन को अफेक्ट करती है. और दीज टाइप ऑफ मूवमेंट्स आर ट्रॉपिक मूवमेंट. सो ट्रॉपिक मूवमेंट सिंपली मीन्स that the direction of stimulus is affecting the direction of movement of plant. Nesting movements ka matlab hai, so ye directional movements hain. Tropic movements are directional movements aur kiske direction pe depend karti hain, stimulus ki direction par depend karti hain. Jo nesting movements hoti hain they are non directional movements. नॉन डायरेक्शनल मूवमेंट्स हम इन्हें क्यों बोलते हैं, बिकॉज यहां पर स्टिमुलस की डायरेक्शन प्लांट के मूवमेंट की डायरेक्शन को अफेक्ट नहीं करती है. अगर मैं स्टिमुलस की डायरेक्शन को चेंज कर दूं तो उससे प्लांट के मूवमेंट पर असर नहीं पड़ता है, प्लांट के मूवमेंट की डायरेक्शन सेम रहती है. सो इट इज नॉन डायरेक्शनल. हेयर स्टिमुलस इज नॉट अफेक्टिंग द डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट. वी आर गोइंग टू डिस्कस ईच एंड एवरी मूवमेंट इन डिटेल. एक चीज और यहां यू मस्ट नो, दैट इज जो मूवमेंट्स होती हैं वो दो टाइप की मूवमेंट्स है, मीन्स वो दो डायरेक्शन में होती है. दे कैन बी इन द डायरेक्शन ऑफ द स्टिमुलस, मीन्स जिस डायरेक्शन से स्टिमुलस आ रहा है, अगर प्लांट के पार्ट उसी डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं तो दैट विल बी अ पॉजिटिव मूवमेंट. So positive movement simply means towards the stimulus. Movement is taking place towards the stimulus, or you can say in the direction of stimulus. Those type of movements are known as positive movements. Negative movement, the second one, are negative movements. नेगेटिव मूवमेंट मीन्स कि जिस डायरेक्शन से स्टिमुलस आ रहा है, प्लांट की मूवमेंट की डायरेक्शन उससे ऑपोजिट है. सो ऑपोजिट टू द स्टिमुलस द मूवमेंट इज ऑपोजिट टू द स्टिमुलस, और यू कैन से अवे फ्रॉम द डायरेक्शन ऑफ स्टिमुलस. So we are going to see both tropic movements as well as nesting movements for some of the stimuli. In tropic movement we are going to discuss about five stimulus. So I am writing down the stimulus and the movements that are coming because of these stimulus. What we are going to call these movements. The first one is light. Light is a stimulus. And the tropic movement, I am talking about tropic movement. So plant movements and that also tropic movements. So
stimulus is light and the tropic movement that is occurring because of this stimulus light is phototropism. So that is a movement and that is the stimulus. The another one is gravity. And the movement for gravity that is coming is geotropism. The third stimulus is water, hydrotropism. The fourth one is, you can say, touch, thigmotropism. And the fifth stimulus is chemical, chemotropism. So these are the stimulus and these are the tropic movements that are coming because of these stimulus. And both these all these movements should have some of the negative aspects, means negative movements will be there or positive movements will be there. We are going to discuss each and every type of movement with certain examples and some of the experiments. The first one is phototropism. Phototropism simply means that the stimulus light, there is a movement of plant in respect to the stimulus light. Now some of the plants ke kuch part light ki direction mein movement show karte hain aur hum usko kya bolte hain, positive phototropism. मीन्स जिस डायरेक्शन से लाइट आ रही है प्लांट के पार्ट्स की मूवमेंट भी उसी डायरेक्शन में हो रही है, सो दैट विल बी पॉजिटिव फोटोट्रॉपिज्म. एग्जाम्पल वी सिंपली नो दैट स्टेम ऑफ द प्लांट, सपोज दिस इज सन, द स्टेम ऑफ द प्लांट इज गोइंग टू मूव इन द डायरेक्शन ऑफ लाइट. फ्रॉम दिस डायरेक्शन लाइट इज कमिंग, सो स्टेम इज गोइंग टू शो पॉजिटिव फोटोट्रॉपिज्म. एंड इफ वी ऑब्जर्व द रूट्स ऑफ द प्लांट्स, दे आर growing away from the stems, are moving in the direction of sunlight, they are moving downwards, that means away from the stimulus light, so that will be a negative phototropism. And roots are showing, plant roots are showing negative phototropism. One example of phototropism is bending of light, or you can say, sorry, bending of plant in the direction of sunlight, and that is caused because of the concentration, high concentration of auxin. हमने कल बात की थी कि कैसे प्लांट की जो टिप पोर्शन होता है that is bending towards the direction of sunlight. That is also an example of positive phototropism. So this is phototropism. Now the second tropic movement is geotropism. जियोट्रॉपिज्म सिंपली मीन्स कि ग्रेविटी, हेयर ग्रेविटी इज द स्टिमुलस, प्लांट के पार्ट्स की मूवमेंट कैसे होती है इन रिस्पेक्ट टू द ग्रेविटी. तो ये बिल्कुल कैसे होगी, ऑपोजिट टू द फोटोट्रॉपिज्म. अगर मैं पॉजिटिव ग्रेविटी जियोट्रॉपिज्म की बात करूं, मीन्स इन द डायरेक्शन ऑफ ग्रेविटी, सो दिस इज हाउ ग्रेविटी इज मूव अप्लाइंग. ग्रेविटी ऐसे अप्लाई होती है, सो रूट्स आर मूविंग इन दिस डायरेक्शन, so roots are going to show positive geotropism, but they are showing negative phototropism. The negative geotropism is shown by stems because they are growing opposite to the direction of gravity. So stems are going to show negative geotropism, but they are going to show positive phototropism. This can simply be illustrated with the help of a very simple experiment. We can do one thing. We can take a pot. This pot is having a plant. Suppose earlier this is how the pot was growing vertically. Here was the root system. Now we are going to tilt this pot and place it horizontally with the surface. This is how we are going to place this pot and we will leave it for few days. Now we will see that after few days the stem started growing in this direction. This will be the
movement of stem, and the roots will start growing in this direction on the lower side. So this is showing positive phototropism and negative geotropism, and the root portion is showing positive geotropism and negative phototropism. So this is how we can see that how roots and stem are moving in direction to different stimuli. The third is hydrotropism. Hydrotropism means stimulus is water. तो वॉटर की मूवमेंट, वॉटर की डायरेक्शन की वजह से प्लांट के कौन से पार्ट्स की मूवमेंट किस डायरेक्शन में होती है. इफ वी सी देन वी विल सी दैट पॉजिटिव हाइड्रोट्रॉपिज्म वॉटर प्लांट के लिए प्रेजेंट है इन साइड द सोयल, अंडरग्राउंड प्रेजेंट है. सो रूट्स आर मूविंग इन दैट डायरेक्शन, रूट्स आर शोइंग पॉजिटिव हाइड्रोट्रॉपिज्म, एंड द स्टेम पोर्शन दैट इज मूविंग अवे फ्रॉम द वॉटर that is going to show negative hydrotropism. And we can simply see with the help of a simple setup, we are going to take a pot, a small plant is growing in that pot, we are taking two different pots and this is how the plants are growing in these two different pots. Now we will do one thing. For one plant, we are going to give regular water, equal amount of water to the whole plant, and in one we are going to remove some of the soil and we are going to place a beaker inside the pot, and water will be poured in this pot. Means we are not going to supply the water to the whole soil, we are going to only pour the water in this beaker. Now we will see this plant is continuously growing upward and the roots are also growing vertically downward. But in this type of plant where we were only giving the water in one single beaker, we will see the root starts bending. Roots apni direction ko bend kar leti hain and they start bending towards this beaker, means towards the direction of water. This is showing that roots are showing positive hydrotropism. The fourth type of movement, fourth type of tropic movement is thigmotropism. Thigmotropism. Now thigmotropism is in respect to the stimulus touch. What happens during the stimulus touch? We are going to give example of tendrils of climbing plants. See, जो climbing plants होते हैं they require a support. Grow करने के लिए उनको एक support की requirement होती है और उस support के साथ वो vertically move करते हैं. From these climbing plants कुछ coiled, green coiled structures appear होते हैं. They can be leaf tendrils, the tendrils that are arising from leaf, or they can be stem tendrils jo stem se arise hote hain. So these tendrils are present which are basically in coiled form, aur unka function kya hota hai, kisi bhi support ko wo is tarike se wrap karte hain aur us support ke sath climbing plant upar ki taraf move karta hai. Jo coiling hoti hai in tendrils ki, that is a positive thigmotropism. Means ये tendrils किस direction में grow करते हैं, जिस भी direction में इनको कोई solid surface मिलता है, जिस भी direction में इनको support मिलता है, they start growing in that direction. That's why they are showing positive thigmotropism. One more thing, ये tendrils सीधे straight नहीं होते हैं but these are coiled. Why they are coiling? They are growing in a coiled form. The reason behind that is also auxin. Auxin is playing role in the coiling of tendrils. How? Suppose this is a solid surface, this is a stick, and with the help of this stick a climbing plant is going to grow. From here the tendrils are arising and the tendrils are going to coil up with this
can say this can be a stick and these are the tendrils. This is a climbing plant. So this is how tendrils are growing. Now what happens? अगर हम tendrils को देखते हैं तो tendrils की जो coils होती हैं, I'm just making this separately over here. The coiling of tendrils. This is a solid surface. Some part of the tendril is coming in contact with the support and some part of the tendril is away from the support. This part is away from the support and these parts, they are in coming in contact with the support. So concentration of auxin varies and how जो पार्ट टेंड्रिल के कॉन्टेक्ट में रहता है वहां पर ऑक्सिन की कंसंट्रेशन कम होती है और जो पार्ट सपोर्ट से दूर रहता है अवे रहता है वहां पर ऑक्सिन की कंसंट्रेशन ज्यादा होती है. और ऑक्सिन का फंक्शन हमने देखा था, जहां पर ऑक्सिन की कंसंट्रेशन ज्यादा होगी उस पार्ट की ग्रोथ ज्यादा होगी और जहां पर ऑक्सिन की कंसंट्रेशन कम होगी उस पार्ट की ग्रोथ कम होगी. सो हियर कंसंट्रेशन ऑफ ऑक्सिन इज मोर, तो ये वाला पार्ट टेंड्रिल का ज्यादा ग्रो करता है, ये वाला पार्ट कम ग्रो करता है. सो देयर इज अनइक्वल ग्रोथ, वन पार्ट इज ग्रोइंग मोर एज कंपेयर टू द सेकेंड पार्ट. इसलिए टेंड्रिल्स स्ट्रेट ग्रो नहीं करते हैं, दे ग्रो इन क्वाइल्ड मैनर. एंड द लास्ट वन इज कीमोट्रॉपिज्म. लास्ट टाइप ऑफ ट्रॉपिक मूवमेंट इज कीमोट्रॉपिज्म. मीन्स किसी भी केमिकल स्टिमुलाई के लिए प्लांट की मूवमेंट कैसे होगी इन रिस्पेक्ट टू अ स्टिमुलाई केमिकल. वी कैन गिव एन एग्जांपल ऑफ अ फ्लावर. एंजियोस्पर्म के एक फ्लावर का एग्जांपल हम दे सकते हैं. हमने नाइन्थ क्लास में डबल फर्टिलाइजेशन पढ़ा था, इफ यू रिमेम्बर. अगेन आई एम गोइंग टू डिस्कस दैट फर्टिलाइजेशन प्रोसेस, नॉट कंप्लीट बट अ लिटल बिट अबाउट दैट. दिस इज स्टिग्मा, style and ovary. Means I am drawing the female reproductive part. This is a carpel, female reproductive part of the flower. This is having the upper receptive part, that is stigma, that is going to receive the pollen grains, a long tube, that is style, and last a swollen base, that is ovary, and inside the ovary ovule is present. अब जब यहां पर पोलन ग्रेन्स आते हैं तो हम जानते हैं पोलन ग्रेन्स मूव करते हैं डाउनवर्ड डायरेक्शन में और किस फॉर्म में, पोलन ट्यूब की फॉर्म में. तो यहां से क्या राइज होती है पोलन ग्रेन से, पोलन ट्यूब राइज होती है. यहां पर जो स्टिग्मा होता है दैट इज गोइंग टू रिलीज अ शुगरी केमिकल. ये स्टिग्मा क्या करता है, एक केमिकल रिलीज करता है. ये केमिकल नीचे की तरफ मूव करता है और जिस डायरेक्शन में केमिकल मूव करता है उसी डायरेक्शन में पोलन ट्यूब भी मूव करती है. मींस द पोलन ट्यूब इज मूविंग इन द डायरेक्शन ऑफ केमिकल एंड दिस केमिकल इज रिलीज्ड बाय द स्टिग्मा. इसलिए हम क्या बोल रहे हैं, दिस इज अ पॉजिटिव कीमोट्रॉपिज्म. एक केमिकल के डायरेक्शन में पोलन ट्यूब की ग्रोथ हो रही है, पोलन ट्यूब की मूवमेंट हो रही है. सो दीज आर सम ऑफ द ट्रॉपिक मूवमेंट्स. ट्रॉपिक मूवमेंट्स में हमने क्या देखा, जितने भी स्टिमुलस हैं उनकी वजह से प्लांट की मूवमेंट होती है, या तो पॉजिटिव मूवमेंट होगी या नेगेटिव मूवमेंट होगी. प्लस द मूवमेंट इज ऑलवेज ग्रोथ मूवमेंट. ट्रॉपिक मूवमेंट हमेशा एक ग्रोथ मूवमेंट होती है, प्लांट का कोई ना कोई पार्ट ग्रो करता है. व्हाट हैपेंस इन नेस्टिक मूवमेंट, द सेकेंड टाइप ऑफ मूवमेंट इज आर नेस्टिक मूवमेंट्स. नेस्टिक मूवमेंट्स नॉन डायरेक्शनल मूवमेंट है, जिसमें स्टिमुलस की डायरेक्शन प्लांट के मूवमेंट की डायरेक्शन को अफेक्ट नहीं करेगा. प्लस इट कैन बी अ ग्रोथ मूवमेंट और इट कैन नॉट बी अ ग्रोथ मूवमेंट. यहां पर हम दोनों तरह की मूवमेंट्स देख सकते हैं, ग्रोथ मूवमेंट भी और नॉन ग्रोथ मूवमेंट भी. एग्जाम्पल्स देखते हैं नेस्टिक मूवमेंट का. द फर्स्ट वन इज फोटोनेस्टी. लाइट के, द स्टिमुलस इज लाइट. लाइट की वजह से प्लांट की मूवमेंट कैसे होती है, ये नेस्टिक मूवमेंट है. तो इसका मतलब लाइट किस डायरेक्शन से आ रही है उससे मूवमेंट पर कोई इफेक्ट
नहीं आता है. एग्जाम्पल इज सम ऑफ द फ्लावर्स लाइक मून फ्लावर. मून फ्लावर बेसिकली शोज ओपनिंग एंड क्लोजिंग डिपेंडिंग अपॉन लाइट. जो फ्लावर्स की ओपनिंग और क्लोजिंग है, ओपन होना और बंद होना, वो किस पे डिपेंड करता है? लाइट पे डिपेंड करता है. रात के टाइम पे फ्लावर्स क्लोज हो जाते हैं और दिन के टाइम पे फ्लावर्स ओपन हो जाते हैं. ठीक है. नाउ दिस इज डिपेंडिंग अपॉन लाइट. तो लाइट किस डायरेक्शन से आ रही है, उससे फ्लावर के क्लोजिंग और ओपनिंग की डायरेक्शन अफेक्ट नहीं होती है. वो उसी पोजिशन में रहते हैं और ओपन या क्लोज होते हैं. सिंपली क्या चाहिए? स्टिमुलस लाइट चाहिए. ये जो फ्लावर की ओपनिंग और क्लोजिंग मूवमेंट है, वो कैसी मूवमेंट होती है? वो ग्रोथ मूवमेंट होती है. ग्रोथ मूवमेंट कैसे होगी? सपोज इफ आई एम टॉकिंग अबाउट ओपनिंग ऑफ अ फ्लावर, अगर मैं फ्लावर के ओपनिंग की बात करती हूं, दिस वॉज द सिचुएशन, फ्लावर वॉज क्लोज्ड. अब जब फ्लावर ओपन होगा तो पेटल्स आर गोइंग टू मूव लाइक दिस वे. दैट मीन्स जो फ्लावर का अंदर वाला सरफेस है, दैट इज गोइंग टू ग्रो मोर. ये ज्यादा ग्रो करेगा तो ये बाहर की तरफ बेंड हो जाएगा. बाहर वाला सरफेस कम ग्रो कर रहा है, अंदर वाला ज्यादा ग्रो कर रहा है, तो बेंडिंग पेटल्स की इस तरीके से होगी और फ्लावर्स हमें कैसे दिखेंगे? ओपन दिखेंगे. अगर हम क्लोजिंग की बात करते हैं तो फ्लावर्स आर क्लोजिंग लाइक दिस वे, दैट मीन्स बाहर वाला सरफेस ज्यादा ग्रो कर रहा है एज कंपेयर टू द इनर सरफेस. सो दिस इज हाउ फ्लावर्स आर क्लोजिंग. दैट मीन्स ओपनिंग और क्लोजिंग करते टाइम फ्लावर्स की ग्रोथ होती है. सो वी आर कंसिडरिंग इट एज अ ग्रोथ मूवमेंट. अनदर टाइप ऑफ नेस्टिक मूवमेंट इज थिग्मोनेस्टी. थिग्मोनेस्टी में स्टिमुलस क्या है? टच. किसी भी स्टिमुलस टच के अगेंस्ट प्लांट की मूवमेंट कैसी होती है? ये भी कैसी होगी? नॉन डायरेक्शनल होगी. एंड द एग्जाम्पल इज टच मी नॉट प्लांट, और यू कैन से साइंटिफिक नेम इज मिमोसा प्यूडिका. टच मी नॉट प्लांट के बारे में हम जानते हैं, जैसे ही हम उसके लीव्स को टच करते हैं, द लीव स्टार्ट्स फोल्ड अप. सारे लीव्स फोल्ड हो जाते हैं और ड्रूप डाउन हो जाते हैं. थोड़ी देर बाद जब स्टिमुलस का इफेक्ट खत्म हो जाता है तो लीव्स वापस से ओपन अप हो जाते हैं. इस तरीके से नेस्टिक मूवमेंट होती है. अब जब लीव्स ओपन और क्लोज होते हैं, या यू कैन से फोल्ड अप होते हैं और ओपन होते हैं, उस टाइम पे लीव्स की ग्रोथ नहीं होती है. सो थिग्मोनेस्टी का ये एग्जाम्पल कैसा है? इट इज अ नॉन ग्रोथ मूवमेंट. मूवमेंट तो हो रही है जिसमें लीव्स ओपन और क्लोज हो रहे हैं, लेकिन उसमें लीव्स की ग्रोथ नहीं हो रही है. दैट्स व्हाई इट इज अ नॉन ग्रोथ मूवमेंट. अब यहां पर हमें मैकेनिज्म पढ़ना है दैट हाउ दीज लीव्स आर ओपनिंग एंड क्लोजिंग. ये लीव्स कैसे ओपन और क्लोज करते हैं, इसके पीछे काम कौन करता है? इसके पीछे काम करता है टर्गर प्रेशर. What happens in the leaves of Mimosa pudica? Mimosa pudica के leaves के पीछे एक swollen base present होता है. This is the swollen base, और this swollen base को हम क्या बोलते हैं? Pulvini बोलते हैं, और I am writing pulvinus. इस swollen base में ये दो parts में divided है, upper half and lower half. बहुत सारी cells present है and it is filled with water. ये water के साथ filled होता है. जब वाटर इसमें ज्यादा होगा, दैट मीन्स आई कैन से कि टर्गर प्रेशर इज मोर. हमने टर्गर प्रेशर की बात की थी जब हमने स्टोमेटा की ओपनिंग और क्लोजिंग की बात की थी. सो ज्यादा पानी होने की वजह से यहाँ पर टर्गर प्रेशर ज्यादा होता है. जब ये पोर्शन पूरा का पूरा स्वोलन होता है तो लीफ को दिट इज अप्लाइंग फोर्स, जिसकी वजह से लीफ इरेक्ट रहता है, सीधा रहता है. नाउ व्हेन आई एम टचिंग दिस विद द हेल्प ऑफ यू कैन से अ पेंसिल और विद फिंगर, देन अ इम्पल्स इज जनरेटेड, और ये इम्पल्स इस डायरेक्शन में मूव करती है, जिसकी वजह से यहाँ पर टर्गर प्रेशर चेंज हो जाता है. टर्गर प्रेशर कैसे चेंज होगा? जो लोअर पल्विनस है उसका वॉटर जो अपर पल्विना है वहां पर मूव कर जाता है. जब यहां से वॉटर अपर पल्विनस में मूव कर जाएगा, देन दीज आर गोइंग टू श्रिंक, और यहां पर टर्गर प्रेशर क्या होगा? डिक्रीज हो जाएगा. नाउ दिस लोअर सरफेस वॉज होल्डिंग द लीफ स्ट्रेट इरेक्ट,
था, ये प्रेशर अप्लाई करके लीफ को सीधा रख रहा था। अब जैसे ही यहाँ पर प्रेशर कम हुआ, ये लीफ किस तरीके से ड्रूप डाउन हो गया नीचे की तरफ, ये नीचे वाला प्रेशर हट गया और लीफ नीचे की तरफ फॉल हो गया। दिस इज व्हाट इज हैपनिंग व्हेन वी आर टचिंग द लीव्स ऑफ अ टच मी नॉट प्लांट। अब जब वापस से स्टिमुलस का इफेक्ट खत्म होगा, यहां से वाटर वापस मूव करेगा लोअर पल्विनाई में, वापस से लोअर पल्विनाई स्वेल होगी और वापस से लीफ कैसा होगा, इरेक्ट हो जाएगा। सो हेयर मूवमेंट ऑफ लीफ, क्लोजिंग एंड ओपनिंग ऑफ लीफ इज टेकिंग प्लेस, बट यहां पर लीफ की ग्रोथ नहीं हो रही है, सो इट इज अ नॉन ग्रोथ मूवमेंट। तो नेस्टिक मूवमेंट्स कैसी होती है, वो नॉन डायरेक्शनल होती है, प्लस साथ ही वो ग्रोथ मूवमेंट भी हो सकती है और वो नॉन ग्रोथ मूवमेंट भी हो सकती है। दिस इज ऑल अबाउट द मूवमेंट ऑफ द प्लांट एंड विद दिस वी हैव कंप्लीटेड आवर सेकंड चैप्टर कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन।